अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू KH टेस्टी। आज मैं आपको चिकन मायो पराठा रोल बनाना सिखाऊंगा जो कि पाकिस्तान में लाहौर में बहुत ज़्यादा फेमस है। सबसे पहले आप मैरिनेशन करेंगे। इसके लिए आपने 400 ग्राम बोनलेस चिकन लेना है जिसको मैंने नॉर्मल शेप क्यूब शेप में काट लिया। इसके ऊपर डालना है 1 टेबल स्पून दही, 1 टीस्पून सूरजमुखी मिर्च की जो सीड्स होते हैं जिसको ग्रीन चिली सीड्स भी कह सकते हैं वो डालना है। 1 टीस्पून ग्रीन मिंट सॉस डालना है। ग्रीन चटनी डालनी है जिसका मैं लिंक आपको नीचे सेंड कर दूंगा, वो डालना है और इसको आपने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। इसको आपने तकरीबन 1 घंटे के लिए मैरिनेट कर देना है। मैरिनेशन के बाद इसको आपने तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए डीप फ्राई कर लेना है। शॉर्ट काफ़ी है तो मैं रिपीट कर देता हूँ, इसको 10 से 15 मिनट के लिए आपने डीप फ्राई कर लेना। अब हम बनाएंगे पराठा। पराठे के लिए आपने एक रोटी का पेड़ा लेना है और आपने बेलने के लिए थोड़ा सा आटा डालना है ड्राई, और इसको पहले आपने बेलना है। बेल के एक रोटी तैयार कर लेनी है। बेलने के बाद इसके ऊपर आपने तकरीबन 1 टेबल स्पून मायोनीज़ डालना है और उसको पूरे पराठे पे फैला देना है। फिर उसके ऊपर आपने दोबारा थोड़ा सा हल्का सा ड्राई आटा डालना है और इसको आपने फोल्ड कर देना और दोबारा एक पेड़ा बना लेना। फिर इसको आपने बेलना दोबारा और बेल के आपने पराठे के लिए रोटी तैयार कर लेनी है। ये आपका पराठा रेडी हो गया। इसको आप डिश आउट कर लें। चलें अब हम पराठा रोल बनाते हैं। आपने सबसे पहले इसके ऊपर ग्रीन मिंट सॉस डालना है तकरीबन 1 टीस्पून, 1 टीस्पून गार्लिक सॉस डालना है, 1 टीस्पून मायोनीज़ डालना। इन तीनों का मैंने आपको लिंक जो है वो वीडियो में ऐड कर दिया, वो आप नीचे चेक कर लेना कि ये कैसे बनेंगे। इसके ऊपर आप थोड़ा सा केचप डाल लें, बिल्कुल थोड़ा सा, और इन सब को आप पराठे पे स्प्रेड कर दें, फैला दें। फिर इसके ऊपर मैं डालूँगा ब्रीक कटा हुआ, जूलिया कटिंग में कटा हुआ खीरा, थोड़े से प्याज और 2-3 पीस सब्ज़ मिर्च के। इन सब को मैंने सिरके में भिगो के रखा हुआ है तकरीबन 1 घंटे के लिए। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद इसके ऊपर मैं डालूँगा जो चिकन फ्राई किया था वो डालूँगा,
चिकन डालने के बाद इसके ऊपर मैं थोड़ी सी मायोनीज़ और डालूँगा और इसको फिर मैं फ़ोल्ड कर लूँगा। बाद ये फ़ोल्ड करना है तो देखें आपका चिकन मायो पराठा रोल रेडी है। इसको मैं थोड़े से मायोनीज़ केचप और ग्रीन मिंट सॉस के साथ गार्निश कर लूँगा। इसको अब मैं दरमियान से काटूंगा और आपको दिखाऊंगा कितना जूसी और टेस्टी लग रहा है। ये देखिए अंदर से फुल जूसी है। ओके गाइज़, अल्लाह हाफिज़। इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम न्यू रेसिपी के साथ। अपनी दुआओं में लाजमी रहना। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।